السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو میں ہمارا ٹاپک ہے ڈکلریشن اینڈ انیشلائزیشن آف ویریبل۔ آج ہم اس ویڈیو میں بات کریں گے ڈکلریشن کیا ہے اور انیشلائزیشن ویریبل کی کیا ہے۔ اچھا، ڈکلریشن آف ویریبل کیا ہے؟ اگر ہم سی پلس پلس میں کوئی ویریبل استعمال کرتے ہیں تو ہمیں پہلے اسے ڈکلیئر کرنا پڑے گا۔ ڈکلیئر کس طرح کریں گے اور ڈکلیئر کس لیے کریں گے؟ ڈکلیئر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ویریبل کس طرح کے ڈیٹا سٹور کرے گا، مطلب یہ اشاریہ والا ویلیو سٹور کرے گا یا ڈیسیمل پوائنٹ، مطلب صرف ڈیسیمل ویلیو سیو کرے گا، اس میں اشاریہ کوئی نہیں، اشاریہ نہ ہو، یا یہ بڑی ویلیو سیو کرے گا یا کریکٹر سیو کرے گا یا سٹرنگ کانسٹنٹ سیو کرے گا۔ مطلب ویریبل کی ڈیٹا ٹائپ کو ہمیں ڈکلیئر کرنا پڑے گا کہ ویریبل اس ڈیٹا ٹائپ کی ہے اور اس میں اس طرح کی ویڈیو اس طرح کی ویلیو ہم سیو کریں گے۔ اور اس کے ڈکلیئر کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہمیں پہلے اس کے ڈیٹا ٹائپ کو لکھنا پڑتا ہے کہ یہ انٹ ہے یا بول ہے یا فلوٹ ہے یا وغیرہ، جتنے بھی ویریبل ڈیٹا ٹائپ ہے۔ ہمارا نیکسٹ ٹاپک انشاءاللہ فنڈامنٹل ڈیٹا ٹائپس این سی پلس پلس ہوگا، اس میں ہم بتائیں گے انٹ کیا ہے، بول کیا ہے، فلوٹ کیا ہے، اور اس کے بعد یہ ویلی کے ڈیٹا ٹائپ۔ تو اس کے بعد ویریبل نیم لکھتے ہیں ہم، مثال کے طور پر یہاں پر ڈیٹا ٹائپ، بعد میں ویریبل نیم، لیکن ویریبل نیم رولز کے مطابق۔ اگر آپ کو رولز کے بارے میں پتہ نہیں ہے، میرا پچھلے ویڈیو ویریبل کو نیم دینے کی رولز کے بارے میں تھا، آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، گوگل بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ مطلب یہاں پر ہم نے ایک ویریبل ڈکلیئر کی ہے انٹ، اے انٹ اس کا ڈیٹا ٹائپ ہے اور اے ویریبل نیم ہے، پھر بعد میں سیمی کالن ہے۔ جب یہ اسٹیٹمنٹ سی پی او میں ایگزیکیوٹ ہوگا، سی پی او اسے ایگزیکیوٹ کرے گا، تو میموری میں ایک چھوٹا سا جو حصہ ہے وہ اس ویریبل کے نام سے اسائن ہو جائے گا، اس اے کو، اور اس میں انٹ ویلیو سیو ہوگی، اتنا سا جگہ اس کے اس میں ہوگا اے میں کہ صرف انٹ کی ویلیو اس میں سیو ہوگی۔ اگر ہم انٹ ٹائپ کے یا وغیرہ کچھ اور ٹائپ کی بہت سے ویریبل ڈیپینڈ کرتے ہیں، تو اگر ایک بار انٹ لکھا، بعد میں اے لکھا، پھر کاما بی کاما سی، تو یہ سارے انٹ ٹائپ ہے، یا فلوٹ لکھا تو فلوٹ اے کاما بی کاما سی۔ اس طرح ہم الگ الگ ویریبل نام ایک ہی ڈیٹا ٹائپ سے دے سکتے ہیں، مثال کے طور پر انٹ اے بی اینڈ سی، کاما اس کے درمیان ہے، تو مطلب یہ ان ٹائپ ہے اور تین ویریبل ہیں۔ وہ جو پچھلا لائن تھا پچھلے پیج پر، اس میں تین ویریبل ڈکلیئر کی تھی ہم نے ان ٹائپ کے، وہ اسٹیٹمنٹ آپ اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں ان اے ان بی ان سی، لیکن یہ تھوڑا مشکل ہے، یہ بھی آسان ہے، لیکن وہ بس ان ٹائپ ہے، تو تینوں ایک ان سے بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ ویریبل ڈکلیریشن کا ایگزامپل نیکسٹ پیج پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر ہم نے ایک سمپل پروگرامنگ کا ہے، ہیش انکلوڈ اے اسٹریم، آپ کو پتہ ہے کہ سی آؤٹ سی این کے لیے استعمال ہوتا ہے، کانگلو ڈاٹ ایچ اسکرین کو کیچ کرنے کے لیے۔ اس میں ہم گیٹ سی ایچ فنکشن استعمال کرتے ہیں، یوزنگ نیم اسپیس اسٹڈی، مطلب ہم اس میں اسٹینڈرڈ اسٹڈی نیم اسپیس کا استعمال کریں گے۔ بعد میں اینڈ مین ہے، مین ہمارے پروگرام کا ایگزیکیوشن پوائنٹ ہے، فرسٹ یہاں سے ہمارے پروگرام کی ایگزیکیوشن شروع ہوتی ہے۔ اور یہ ڈکلیئرنگ ویریبل جو ہے ہم نے کمنٹس میں لکھا ہے، تو یہ کمپائلر اسے اگنور کرے گا، یہ ہمارے لیے ہے کہ ہم نے یہاں پر اپنے لیے نوٹس لکھا ہے یا کمنٹس لکھا ہے، کہ بعد کے جو لائن ہے اس کا مطلب یہ ہے، مطلب اینڈ اے بھی ڈکلیئرنگ ویریبل، یہ ہم نے ویریبل ڈکلیئر کی ہے، ایک ہی ٹائپ کی ہے اور ایک لائن میں ڈکلیئر کی ہے، کاما پر سپریٹ کی ہے دونوں کو، دو ویریبل، ایک ڈیٹا ٹائپ کی ایک لائن میں لکھی ہے۔ بعد میں ایک ریزلٹ ویریبل بھی ہم نے ڈکلیئر کی ہے ان ٹائپ کی، اور یہ پھر پروسیس ہم نے
कमेंट्स में लिखा है, मतलब कि कमेंट्स है, कंपाइलर इसे भी इग्नोर करेगा। ए को बाद में हमने वैल्यू दी है, ए इक्वल टू 55, बी इक्वल टू 22, और रिजल्ट को ए माइनस बी की वैल्यू दी है, ये भी कांस्टेंट वैल्यू है। ए का भी अपना एक कांस्टेंट वैल्यू है, बी का भी कांस्टेंट वैल्यू है, तो रिजल्ट को ए माइनस बी के बाद जो वैल्यू आएगा वो रिजल्ट को असाइन करेगा। हर प्रोग्राम में कंपाइलर एग्जीक्यूशन राइट साइड से लेकर लेफ्ट साइड तक करता है, मतलब लेफ्ट से स्टार्ट नहीं रहता, पहले राइट साइड वाला काम करता है, 55 से 22 माइनस करेगा, बाद में इसे असाइन करेगा रिजल्ट को। मतलब कंपाइलेशन जब होती है तो राइट साइड पहले होती है, बाद में लेफ्ट साइड को असाइन होती है। अगर आपने a माइनस बी इक्वल टू रिजल्ट लिखा तो ये मुकम्मल तौर पर गलत है, मतलब कि a माइनस बी इक्वल टू रिजल्ट तो ये गलत है, ये मैथमेटिक्स नहीं है, प्रोग्रामिंग में थोड़ा लॉजिक है इस राइट और लेफ्ट साइड में, तो आपको इसे गौर से पढ़ना होगा, सीखना होगा। बस आसान है, सीआउट में थोड़ा प्रॉब्लम करती है कि आप राइट साइड वाले जो हिस्सा लिखते हैं वो बाद में आता है, लेकिन इस तरह जब एग्जीक्यूशन होती है तो वो फिर राइट साइड वाला पहले करता है। ये बाद में हमने एक कमांड लिखा है फाइंड आउट द रिजल्ट, मतलब ये भी कंपाइलर इग्नोर करता है, और ये हमारे लिए कमांड है कि इसके बाद जो आउटपुट हमारे साथ आएगा वो इस तरह आएगा। सी आउट हमने लिखा है, सी आउट का मतलब है हमें जो कोर्स में हमने लिखा है ये वही तरीके से स्क्रीन पर आउटपुट का बाद में रिजल्ट लिखा है, रिजल्ट को कोर्स ने बंद नहीं किया है, तो ये वेरिएबल हमने लिखा है, ये जो पहले हमारे साथ एक वेरिएबल है रिजल्ट इक्वल टू ए माइनस बी, यही वैल्यू हमारे साथ स्क्रीन पर आएगा। और ये फिर हमने कमेंट्स में लिखा है टर्मिनेट प्रोग्राम, तो ये भी कंपाइलर इग्नोर करता है, और ये जो गेट स्विच हमने लिखा है मतलब इससे प्रोग्राम टर्मिनेट होता है, और गेट स्विच यूजर को ये प्रोग्राम मेट करता है कंसोल वाला जो ब्लैक स्क्रीन होता है वो यूजर से इनपुट लेने तक इंतजार करता है, अगर आप कोई भी बटन प्रेस करें तो वो स्क्रीन इग्नोर हो जाएगा और प्रोग्राम टर्मिनेट होगा। रिटर्न जीरो का मतलब है ऑपरेटिंग सिस्टम को प्रोग्राम की पूरी कंट्रोल दे दो, मतलब रिटर्न जीरो, प्रोग्राम खत्म हो गया और आप एग्जिट कर सकते हैं। अच्छा, आउटपुट ऑफ द प्रोग्राम हमारे साथ क्या आएगा, द रिजल्ट इज इक्वल टू 33। आप खुद भी रन चेक कर सकते हैं, इसमें गलती नहीं है। अगर आपके साथ कोई भी कंपाइलर इंस्टॉल है, DUC++ है या टर्बो है, तो आपको फिर यूजिंग स्पेस TVD का इस्तेमाल नहीं करना है, स्ट्रीम के साथ .h लिखना है, और काइंड ऑफ .h आपको लिखना है, वो बाकी प्रोग्राम इस तरह है। अच्छा, वेरिएबल की डिक्लेरेशन प्रोग्राम के शुरू में ज़रूरी नहीं है, अगर आपको वेरिएबल की ज़रूरत जब भी आई तो आप वेरिएबल डिक्लेयर कर सकते हैं प्रोग्राम के दरमियान में भी, प्रोग्राम के आखिर में अगर आपको ज़रूरत आई तो आप कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ वेरिएबल डिक्लेरेशन एट द पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन, मतलब ज़रूरत के वक्त या इस्तेमाल के वक्त वेरिएबल को डिक्लेयर करना, जब आपको ये समझ आती है। इंक्लूड का मतलब कि यूजिंग स्पेस स्टडी में, बाद में हमने सी आउट लिखा है एंटर अ नंबर, हमारे साथ कोई वेरिएबल नहीं है जो हमसे एंटर अ नंबर, तो हमने तो ये स्क्रीन पर लिखा है, आपको आउटपुट में ये आएगा एंटर अ नंबर, मतलब ये जब हम लिखते हैं तो यूजर एक इनपुट हमें देगा, वो एक नंबर एंटर करेगा, उस नंबर को हम किस तरह सेव करेंगे वो एक वेरिएबल में हम सेव करेंगे, मतलब एक वेरिएबल डिपेंड करेंगे, हमें पता होगा कि यूजर हमें इस तरह का इनपुट देगा, वो करेक्टर देगा, वो प्रोग्राम पर डिपेंड करता है, अपने प्रोग्राम किस तरह पर लिखा है यहाँ पर यूजर को पता होगा, या आपने कुछ लाइन और लंबी लिखनी पड़ती है कि एंटर करेक्टर, एंटर इंटीजर टाइप वैल्यू, एंटर वैल्यू फ्रॉम रेंज दिस टू दिस,
ये कोई भी, लेकिन यहाँ पर सिर्फ नंबर को एंटर करेगा तो हमें पता है ये इन टाइप नंबर होगा, बहुत ज्यादा बढ़िया नंबर भी नहीं होगा और छोटी भी नहीं होगी। तो यूजर एंटर करेगा एक नंबर, हमें इसलिए इसकी जरूरत के मुताबिक एक वेरिएबल डिफाइन करेंगे कि हम इसको सेव करें। तो हमने एक्स एक वेरिएबल ले ली, एक्स की जरूरत हमारे साथ यहाँ पर आई। अब हमें यूजर से इनपुट लेना है, मतलब सी एन एक्स यूजर, यूजर इनपुट देगा वो एक्स में सेव हो जाएगा। ये आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, कंफ्यूजन पैदा नहीं करनी है, ये बहुत आसान है, बाद में खुद समझ आ जाएगा। सेम बस यूजर से इनपुट ले रहे हैं, एक्स में सेव करें, सेव आउट एंटर नंबर, दूसरे नंबर भी आपको यूजर से लेना है, क्योंकि एक एक वीडियो से आप क्या करेंगे और यूजर एक वीडियो से क्या करेगा। यूजर को दो वीडियो चाहिए, आपको इसे फ्रेश करना है और बाद में इसे आउटपुट देना है। आप इसे ऐड करना चाहते हैं, मल्टीप्लाई करना चाहते हैं, कुछ भी, लेकिन एक वेरिएबल से तो कुछ नहीं होता, दो वेरिएबल की जरूरत जरूर करनी पड़ेगी। अब दूसरे वेरिएबल की भी जरूरत है हमारे साथ, तो यहाँ पर हमने एक वाई इंटीजर ले ली, मतलब वाई की जरूरत हमें इसे पहले नहीं थी, पहले सिर्फ एक्स की जरूरत थी, अब वाई की जरूरत आ गई, तो हमने वाई ले ली एक वेरिएबल, डिक्लेयर कर दिया यहाँ पर। अब वाई को हम वैल्यू इस तरह देंगे, यूजर वैल्यू देगा वाई को, तो हमने सी एन लिखा और यूजर की वैल्यू देगा वो वाई में सेव हो जाएगा। और बाद में हम इसको सम, इसको हमने सम की है, आप अपनी जरूरत के मुताबिक से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, और मल्टीप्लाई का तरीका आसान है, सिर्फ दरमियान में मल्टीप्लीकेशन वाला साइन लगा लो, एक्स मल्टीप्लाई बाई वाई। यहाँ पर हमने सम लिखा है एक्स प्लस द सम इज एक्स प्लस वाई, मतलब आंसर यहाँ पर डिस्प्ले होगा और द सम इज 10 इस तरह लिखा होगा, और बाद में इसका जवाब होगा जो यूजर ने एक्स और वाई लिखे होंगे, और रिटर्न जीरो मतलब प्रोग्राम खत्म। अच्छा, आउटपुट ऑफ द प्रोग्राम आएगा, हम इस तरह एंटर नंबर लिखा होगा यूजर को, वो मिसाल के तौर पर उसने 4 एंटर किया, हमने दूसरा जो स्ट्रिंग है वो ही डिस्प्ले किया, वो खुद डिस्प्ले होगा आप कंपाइलर, लेकिन आपने लिखा है एंटर अ नंबर, दूसरा नंबर भी यूजर से हम लेंगे, तो 10 मिसाल के तौर पर इसने 10 लिखा, सम इज 14, जो आप खुद उसे 14 डिस्प्ले हो जाएगा। इनिशियलाइजेशन आप तो वेरिएबल किसे कहते हैं, इनिशियलाइजेशन का मतलब है कि जब हम वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो फौरन इसे जो वैल्यू हम देते हैं इसे इनिशियलाइजेशन कहते हैं, मतलब डिक्लेयर करने के वक्त वेरिएबल को वैल्यू देना इसे इनिशियलाइजेशन कहते हैं। जब हम एक रेगुलर लोकल वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, लोकल वेरिएबल का मतलब है किसी फंक्शन के अंदर, मतलब ये वेरिएबल अननोन होती है प्रोग्राम के किसी उस फंक्शन के बाहर, जब हम ये वेरिएबल इस्तेमाल करते हैं तो कंपाइलर अननोन का एरर देगा। बाद में हम लोकल वेरिएबल और ग्लोबल वेरिएबल के बारे में भी एक वीडियो इंशाल्लाह आपको अपलोड करेंगे। तो जब हम एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो इसको इसकी अपनी एक वैल्यू होती है, वो रेंडम वैल्यू होती है, या मेमोरी या इसका जो एड्रेस है वही वैल्यू इसमें से होती है, या वो वैल्यू होती तो है मगर कुछ भी होती है, ज़ीरो नहीं होती, वो कुछ रेंडम सा नंबर होता है। तो आप इसे एक अपनी कंक्रीट वैल्यू देना चाहते हैं, मतलब कि एक फिक्स्ड वैल्यू आप देना चाहते हैं, जिस तरह आप इनिशलाइज करें, जैसा कि आप इनिशलाइज करें वेरिएबल को, आप एक कंक्रीट वैल्यू देना चाहते हैं डिक्लेयर करने के वक्त, तो आपको इनिशियलाइज करना पड़ेगा वेरिएबल को। जिस तरह डिक्लेयर करें तो इसको एक वैल्यू आप देंगे, मिसाल के तौर पर हमारे साथ यहाँ पर एक प्रोग्राम है, आप वेरिएबल को इस तरह इनिशियलाइज कर सकते हैं, डिक्लेरेशन के वक्त आप इसे भी दे सकते हैं। मतलब यहाँ पर एक प्रोग्राम है जिसमें इनिशियलाइजेशन ऑफ वेरिएबल की है। हैशिंग ग्रुप को आपको पता है किस लिए इस्तेमाल होता है, यूजिंग नेस्टेड इंडेंट। यहाँ पर इंट वेरिएबल ए हमने वेरिएबल नाम दिए हैं, मतलब वी ए आर मीन वेरिएबल और ए, मतलब
मतलब ये एक वेरिएबल है और इनिशियलाइज हमने इसको 55 से की है, मतलब जिस जैसा कि हमने इसे डिक्लेयर किया है यूजर से, हम ये वैल्यू नहीं देते लेते, ये हमने प्रोग्राम में खुद इसे इनिशियलाइज की है कि वेरिएबल ए को की वैल्यू 55 है। ये दूसरा वाला तो मैंने इक्वल यहाँ पर चुना है, लेकिन आपको यहाँ पर इक्वल लिखना पड़ेगा। एंड वेरिएबल बी इक्वल टू 22, मतलब इक्वल मैंने चुना है, ठीक है। इस तरह भी आप वेरिएबल इनिशियलाइज कर सकते हैं, मतलब अगर आपने ब्रैकेट में कोई वैल्यू वेरिएबल के साथ लिखी है तो वो भी इस वेरिएबल को वैल्यू दे चुके हैं आप, मतलब ये ठीक है। ये वेरिएबल भी 22 इसे असाइन करेगा, वेरिएबल भी है मेमोरी का जो हिस्सा इसे असाइन की है वेरिएबल भी नाम को, तो वहाँ पर 22 सेव होगा। तीसरे जो रिजल्ट है ये भी हमने डिक्लेयर करते वक्त इनिशियलाइज की है, लेकिन इसे दूसरे वेरिएबल नाम की वैल्यू दी है, मतलब हमने इसे दो वेरिएबल दिए हैं, अगर इन दो वेरिएबल की वैल्यू हम चेंज करते हैं तो रिजल्ट की वैल्यू भी चेंज होगा। और बाद में हमने इसे आउट लिखा है द रिजल्ट इज रिजल्ट, रिजल्ट यहाँ पर ये वैल्यू हमें आउटपुट करेगा जो हमने रिजल्ट लिखा है। और वेरिएबल वेरिएबल ए माइनस वेरिएबल बी जब हो जाए तो रिजल्ट यही वैल्यू डिस्प्ले करेगा, वो 33 है नीचे लिखा है। और गेट सी एच का मतलब है स्क्रीन को कैच करो, गेट सी एच को डिक्लेयर जब हम इस्तेमाल करते हैं प्रोग्राम में तो हमें ऊपर कंसोल डॉट एच लिखना पड़ता है, मैंने नहीं लिखा है, लेकिन हर प्रोग्राम जो है प्रोग्रामर जो है हाई स्किल हो लो स्किल हो कुछ भी हो ज़्यादा वक्त लगे, लेकिन प्रोग्रामिंग में गलती इस तरह आती रहती है, आप जब ये कंपाइल करते हैं तो ये गलती आपको पता चलती है, ये बाद में खुद निकलती है, लेकिन आपको गलती का पता हो कि ये गलती ये है और ये एरर ये है, आपने यही पर यही छोड़ा है, तो इसलिए आपने कंपाइलर की सारी गलतियों को समझना होगा कि एरर किस तरह है, ये मुझे क्यों हुआ है और ये क्या एरर है। तो अगर इसे बासानी से हटाए तो आप एक अच्छे प्रोग्राम है, आउटपुट अपने प्रोग्राम आएगा रिजल्ट इज 33। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो यहाँ पर क्लिक करें सब्सक्राइब बटन पर, और हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा फंडामेंटल डेटा टाइप्स इन C++। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब जरूर करें।